हेलो एंड वेलकम दोस्तों, दिस इज माय सीईओ कोचिंग ज्ञान सीरीज। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं प्रोसेसर्स के बारे में। अगर आप अपने लिए पीसी बिल्ड करना चाहते हैं और आप एक अच्छा प्रोसेसर लगाना चाहते हैं तो आप ये शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो देखते रहिए। और मैं इस वीडियो में आपके लिए और भी वीडियो लाऊंगा। उन अदर वीडियो में हम मदरबोर्ड, रैम, हार्ड डिस्क, इन सब के बारे में बात करेंगे। पूरी सीरीज स्टार्ट की है मैंने। तो आज हम प्रोसेसर के बारे में बात करने वाले हैं, आपके लिए अपने कंप्यूटर में कौन सा प्रोसेसर लगवाना चाहिए। तो मैं सबसे पहले आपके लिए बता दूं, अगर आप एक बजट पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, बजट से मीन्स मेरा जो है 20 से 25 हज़ार रुपये का आप कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो आपके लिए क्या करना चाहिए, आपके लिए कौन सा प्रोसेसर सही रहेगा। तो दोस्तों अगर आपका बजट लगभग 25 हज़ार रुपये के समथिंग है तो आपके लिए इंटेल i3 8th जनरेशन का प्रोसेसर लेना चाहिए। तो वो प्रोसेसर आपके लिए पड़ता है लगभग 9,000 रुपये का। ऑफलाइन मार्केट में अगर आप ऑनलाइन लेने जाएंगे तो वो प्रोसेसर आपके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ जाता है। ऑनलाइन अगर आप जाएंगे तो 11,000 रुपये, 10,500 रुपये उसकी प्राइस जो है घटती या बढ़ती रहती है समय के अनुसार। तो दोस्तों आपको प्रोसेसर कैसे चूज़ करना चाहिए तो मैं आपके लिए बता दूं। सबसे पहले आपके लिए क्या करना है, आपके लिए ये समझना है आपके लिए कि भाई जो मैं पीसी बिल्ड करना चाहता हूँ वो किस काम के लिए कर रहा हूँ मैं। अगर आपका काम नॉर्मल काम है, जैसे आप ब्राउजिंग अकेली करना चाहते हैं जैसे क्रोम ब्राउज़र पे या किसी अदर ब्राउज़र पे, या पावर पॉइंट, एक्सेल, ये सब चीज़ें चलाना चाहते हैं, तो आपका मतलब काम अगर कोई ऑफिशियल काम है, ऑफिशियल काम से मतलब मेरा अगर आपको ऑफिस वगैरह में यूज़ करना है, पीपीटी वगैरह बनाना है, ये सारी चीज़ें करना है, तो आपके लिए जो है एक नॉर्मल सा पीसी बिल्ड करना पड़ेगा। और अगर आप चाहते हैं कि हम उस पीसी पे गेम खेलें और वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से, तो आपके लिए उस टाइम पे थोड़ा अलग जो है थोड़ा हाई लेवल का प्रोसेसर चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप नॉर्मल लेवल पे छोटा मोटा काम करना चाहते हैं, थोड़ी बहुत गेमिंग वगैरह, और अगर आप एक स्टूडेंट और कुछ पढ़ाई वगैरह करते हैं उससे, तो आपके लिए नॉर्मल पीसी ही चल जाएगा। तो दोस्तों आपके लिए जो है सबसे पहले इंटेल की वेबसाइट पे जाना है। वेबसाइट पे आपको देखना है सबसे लेटेस्ट जनरेशन कौन सी है। अभी मैं आपके लिए बता दूं, अगर आप ये 2019 में जनवरी में ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके लिए जो है अभी जो इंटेल की जो प्रोसेसर की जो सीरीज़ है वो इंटेल i9 9th जनरेशन तक हो गई है। और अभी जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है ये वाले प्रोसेसर, लेकिन उन्होंने जो है लॉन्च कर दिए हैं कुछ दिन में, 2-3 दिन में मार्केट में शायद आ जाएंगे किसी ना किसी वेबसाइट पे एक्सक्लूसिव। तो दोस्तों अभी 8th जनरेशन तक जो है आपके लिए मिल जाते हैं, 8th जनरेशन का i9 तक आपके लिए मिल जाता है। तो इनकी आपको सबकी जो है थोड़ी थोड़ी प्राइस चेक करना है, किस जनरेशन में कौन सी प्राइस का प्रोसेसर है। अगर आप 6th जनरेशन में, 7th जनरेशन में जाएंगे तो आपके लिए उनके प्रोसेसर थोड़े सस्ते मिल जाएंगे, तो आपका पीसी जो है 20,000 से भी कम में बिल्ड हो जाएगा। इसके बाद अगर आप 7th जनरेशन में आएंगे तो आप देख सकते हैं 7th जनरेशन में भी आपके लिए i3, i5, i7, i9 तक ये मिलते हैं। तो आप ये इस तरीके से सारे जो है चेक कर लीजिए, फिर आप एक प्रोसेसर निकाल लीजिए जो आपके लिए ठीक रहेगा। जैसे अभी मैं 25,000 का बजट मान के चल रहा हूँ मेरा, और मुझे एक पीसी बिल्ड करना है अच्छा, जो कि उस समय थोड़ा गेमिंग भी कर सकूं और ये नॉर्मल काम भी कर सकूं। मुझे क्या वीडियो एडिटिंग के लिए मान लीजिए करना है और मुझे थोड़ी बहुत गेमिंग भी करना है। तो मैंने अभी जो प्रोसेसर चूज़ किया है वो है i3 8th जनरेशन का मैंने जो है प्रोसेसर चूज़ किया है। इसकी प्राइस लगभग 9,000 रुपये पड़ती है हमारे लिए। और उसके बाद आपके लिए क्या है, आपको बजट ऐसे चूज़ करना है प्रोसेसर का, तो आपके मदरबोर्ड, अगर आप जितना महंगा प्रोसेसर जो है चूज़ करेंगे उसके बाद आपको उतना महंगा मदरबोर्ड भी चूज़ करना पड़ेगा। जैसे आपका जो है प्रोसेसर ही अगर 9,000 रुपये का है तो आपके लिए कम से कम 6 से 7 हज़ार रुपये का उसका जो है मदरबोर्ड पड़ता है मार्केट में नॉर्मली। तो आपके लिए ये सारी चीज़ें जो है देखना पड़ेंगी, तो उस हिसाब से ही आप मदरबोर्ड और आप जो है प्रोसेसर चूज़ कीजिए। तो प्रोसेसर आपको ऐसा चूज़ करना है जो आपका बजट के कंपेटेबल हो। तो अभी मैं यहाँ पे जो है एक प्रोसेसर मान लेता हूँ, मैंने i3 8th जनरेशन को चूज़ किया है जो है 9,000 रुपये का। तो आप जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इंटेल की तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी और उन पे लिखा भी होता है, तो आप ऐसे चूज़ कर सकते हैं। इसके आप किसी भी ई-कॉमर्स वेबसाइट पे जाइए और आप वहाँ पे चेक कर लीजिए कि अभी जो 2018 और 2019 में जो भी प्रोसेसर लॉन्च हुए हैं, अगर आप ये वीडियो इसके बाद देख रहे हैं तो आप उस सन का देख सकते हैं, वो वाला सन सेलेक्ट कर लीजिए और आप देख सकते हैं इनमें कौन कौन से जो है पीसी या जो भी है लैपटॉप लॉन्च हुए हैं, उनकी आप देख लीजिए कौन सी जनरेशन में आ रहे हैं
और उनका बजट देख लीजिए, उस हिसाब से आप अपना पीसी बिल्ड भी कर सकते हैं उस कॉन्फ़िगरेशन का। और जो लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन होती है वो उसी कॉन्फ़िगरेशन में लैपटॉप क्या थोड़ा हाई पड़ता है, थोड़ा महंगा पड़ता है, लेकिन आप पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो वही लगभग आपके लिए 5,000 से 10,000 रुपये सस्ता हो जाता है। किसी केस में इससे भी ज़्यादा हो जाता है, और उसकी जो है पावर पीसी की लैपटॉप के मुकाबले कहीं ज़्यादा होती है। हालांकि उसमें प्रोसेसर्स वगैरह वही होते हैं, लेकिन क्या है उसमें ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं काफ़ी, जो माइक्रो तरीके से डिज़ाइन किया जाता है। और जो पीसी होता है आपका कंप्यूटर, उसमें स्पेस काफ़ी ज़्यादा होता है और पावर कंजप्शन के लिए काफ़ी वो होती हैं चीज़ें, तो उनकी परफॉर्मेंस जो है इनहेंस कर देती हैं। तो आपके लिए ऐसे चूज़ करना है जो भी आप प्रोसेसर लेने जा रहे हैं। तो प्रोसेसर आप जो है ई-कॉमर्स वेबसाइट पे भी देख सकते हैं किन किन अभी जनरेशन के जो है आपके टाइम पे अवेलेबल हैं। आप उस हिसाब से आप देख लीजिए और उस हिसाब से आप जो है अपना एक सेलेक्ट कर लीजिए किस बजट में आपको चाहिए और आपका बजट कितना है। सेकंड बात, आपको काम क्या करना है, आपको ये दोनों चीज़ें जो है मेंटेन करना पड़ेंगी। तो जैसा मैंने बताया था मुझे थोड़ी बहुत वीडियो एडिटिंग करना है, तो मैंने जो है एक मतलब फर्स्ट लेवल से ही, ज़्यादा एकदम नेक्स्ट लेवल वाली नहीं करना, मुझे यूट्यूब के लिए करना है, तो i3 8th जनरेशन ठीक रहेगा। तो आप इस टाइप से देख सकते हैं। अगर आप जो है वीडियो बाद में देखना है तो और आप यूट्यूब पे भी बहुत सारी चीज़ें जो वीडियो होती हैं। अगर आपको इससे भी थोड़ा नेक्स्ट लेवल वाला चाहिए तो आप जो मैं अभी लेटेस्ट सीरीज़ का बता रहा हूँ, तो आप i3 के बाद आप i5 8th जनरेशन में जा सकते हैं। उसके साथ आप गेमिंग काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हैं और वीडियो एडिटिंग भी अच्छे से हो जाती है। इसके बाद जो है आपके लिए i7 8th जनरेशन का मिल जाएगा, ये काफ़ी ज़्यादा महंगा है। तो इस तरीके से आप जो है चूज़ कर लीजिए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और आपकी अब भी कोई क्वेरी है प्रोसेसर के बारे में तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये वाली मैं पूरी पीसी बिल्ड पे एक सीरीज़ बना रहा हूँ जो है आप देख सकते हो। और इससे आपको ये आप 4-5 वीडियो में बनाऊंगा, आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो आपके लिए आसानी से आप खुद ही अपने घर पे ही अपना पीसी बिल्ड कर सकते हैं। थैंक यू, टेक केयर, बाय बाय।